हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज का जो हमारा वर्ड है वो वर्ड है डीफाई। डीफाई के लिए सबसे पहले आपने लॉन्ग प्रेस डॉट डॉट करना है। ई के लिए आपने सिर्फ डॉट करना है। एफ के लिए आपने डॉट डॉट लॉन्ग प्रेस डॉट। आई के लिए आपने सिर्फ 2 बार डॉट करना है। हियर्स योर प्राइज। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। शुक्रिया।